एक बार आरव नाम का छोटा बच्चा था, जिसके पास एक पुरानी सी लकड़ी की ट्रेन थी। वह उसे हर जगह साथ ले जाता था, लेकिन ट्रेन अब थोड़ा टेढ़ी हो गई थी और उसके पहिए भी ढीले थे। एक रात अचानक ट्रेन से हल्की सी हुनहुनी की आवाज आई। आरव चौंक गया। ट्रेन चमकने लगी और बोली, क्या तुम एक असली सफर पर चलोगे? आरव मुस्कुराया और सिर हिलाया। अगले ही पल उसका कमरा एक जादुई रेलवे स्टेशन में बदल गया। रंग बिरंगी रोशनी, छोटी छोटी सुरंगें और उड़ने वाले बादल, सब उसकी आंखों के सामने था। ट्रेन बोली, जब कोई अपने खिलौने को प्यार देता है तो वह हमेशा जीवित महसूस होता है। सुबह हुई तो सब गायब था, पर ट्रेन अब बिल्कुल ठीक थी, जैसे नई। आरव ने उसे सीने से लगाया और बोला, जादू हो या न हो, तुम हमेशा मेरी सबसे खास दोस्त रहोगी।